ये मकान के ऊपर पोल्ट्री फार्म बनाया है। बीस 16 का पोल्ट्री फार्म है मकान के ऊपर। देसी मुर्गी ये मकान की छत पे पोल्ट्री फार्म बनाया है। 2016 का पुराने पतरा नाके है। ये बच्चे चूजे है, देसी चूजे ये भी। पार्टीशन कर रखा, उधर सामान रख रखा है वो मुर्गियों को। हरी सब्जी जरूर खिलाएं मुर्गियों को। हरी सब्जी बहुत शौक से खाते हैं।